हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का टेक इंडिया बॉस के एक न्यू वीडियो में। दोस्तों, अगर आप लोगों के मोबाइल में भी साउंड नहीं आ रहा है तो कैसे आप इस चीज़ को ठीक कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि हमारे फ़ोन में साउंड ही आना बंद हो जाता है, यानी कि आवाज़ आना ही बंद हो जाता है। तो कैसे इसको ठीक कर सकते हैं, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को 2-3 सेटिंग्स बताऊँगा जिनके ज़रिए आप इजीली इस चीज़ को ठीक कर सकते हैं। ओके गाइज, तो वीडियो के साथ बने रहिए। चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बिल को ऑन कर लीजिए। एंड गाइज, चलिए इस वीडियो को बिना देर के स्टार्ट करते हैं। तो गाइज यहाँ पे बता दूं, हमारे पास एक एंड्रॉयड फ़ोन है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे गाइज आपको बता दूं, अगर आपके भी मोबाइल में साउंड वाला प्रॉब्लम है तो इसको ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आना है। और यहाँ पे आने के बाद गाइज आपको एक ऑप्शन सर्च करना है, यहाँ पे साउंड लिखना है। इस बॉक्स में आपको यहाँ पे लिखना है। ये सभी फ़ोन में जो सेटिंग्स वाले ऑप्शन होते हैं वहाँ पे सर्च का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे लिखना है साउंड। कुछ इस तरह से हम साउंड लिखेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर ही एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, साउंड एंड वाइब्रेशन। आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। वॉल्यूम में आके आपको ये देखना है कि ये तीनों पूरा फुल है कि नहीं। कई बार क्या होता है ये तीनों बंद होता है, तो आपको एक बार ये मीडिया जो है ये सबको पूरा ऑन कर लेना है। ओके गाइस, अब नीचे आना है आपको, कुछ इस तरह से नीचे आना है। और नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे देखना है हैप्टिक फीडबैक, ये सबको अपना नॉर्मल मोड पे रख लेना है। और यहाँ पे गाइस आपको ये देखने कहीं ये सेटिंग ऑन तो नहीं, ये दोनों सेटिंग्स आपको ऑन होगा तो ये दोनों को बंद कर देना है। ओके गाइस, यहाँ पे नीचे आने के बाद यहाँ पे है एडिशनल सेटिंग, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। एडिशनल सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते कंट्रोल नोटिफिकेशन साउंड, ये अगर चालू है तो इसे बंद कर लेना है, या फिर इसे चालू या बंद करके आपको एक बार ट्राई करना है। ओके गाइस, यहाँ पे डायल पैड में टॉन चालू है। यहाँ पे देख सकते हैं प्ले साउंड एंड व्हेन लॉकिंग डिवाइस, इसका भी ऑन कर रखा है हमने। और साथ ही यहाँ पे देख सकते हैं कौन कौन से सेटिंग्स हमने ऑन कर रखा है, इन सभी को ऑन कर लेना है। बाकी इन तीनों को भी ऑन करके एक बार ऑफ करके चेक कर लेना है। ओके गाइज, अब यहाँ पे साउंड इफेक्ट में आते हैं। यहाँ पे साउंड इफेक्ट में सबसे पहले आपका जो भी साउंड होगा वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका मोबाइल है वही वाला साउंड आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। ओके गाइज, अब यहाँ पे आने के बाद हेडफोन रिमोट बटन आपको देखने को मिलेगा। आपको सिंपली यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना है फ्रेंड्स, आपको कंट्रोल वॉल्यूम लेवल वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट करके रखना है। ओके गाइज, अगर आप देखिएगा अगर नीचे वाला होगा सिलेक्टेड तो आपको ऊपर वाला ये जो कंट्रोल वॉल्यूम लेवल है इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। ये सब करने के बाद गाइज आपको अब क्या करना है, अपने फोन ये भी चेक कर लेना है कि कई बार क्या है कुछ मोबाइल म्यूट हो जाता है हम लोगों को गलती से, तो यहाँ पे ये देख लेना है कि म्यूट है कि नहीं। अगर म्यूट होगा तो इसे अनम्यूट कर लेना है। और ये जो सेटिंग्स हमने बताई ये सभी कर लेने के बाद आपको क्या करना है, एक बार अपने फ़ोन को री स्टार्ट कर लेना है। ओके गाइज, अगर फिर भी आपके फ़ोन में साउंड नहीं आता है तो आपको एक बार अपने शॉप पे विजिट करना है, जो नियर बाई मोबाइल शॉप होते हैं वहाँ विजिट करना है। अदरवाइज आप चाहो तो अपने फ़ोन के जो भी सर्विस सेंटर होता है वहाँ पे भी जाके एक बार ये इशू आप बता सकते हैं। तो दोस्तों, आई होप कि आप लोगों ने जान लिया है कुछ सेटिंग जिनके मदद से आप ये प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। ओके गाइस, आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।